लेकिन एक सेकंड रख के बात होगी, क्यों परेशान हो रहा भाई? स्टार्ट ना हो रही है। रुक जा एक बार देखूं मैं। देखे भाई। ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? हो गया, चल मार खींच के। एक तारा किस्मत दा बावड़े किक मारने को बोली थी। अरे भाई सॉरी कर ले खुद ही। अरे भाई